हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग आज के इस ब्लॉग में सभी का स्वागत है और मैं जा रहा हूँ अभी अकोला मैं आया हूँ मेरे नज़दीकी बस स्टॉप पर यहाँ से मैंने बस पकड़ी बस पकड़ी और सीधा बैठ गया बस के अंदर बस खाली थी बस में बहुत सी जगह थी कहीं भी बैठो तो यहाँ पर हम बैठ गए मैं अकेला था मेरे साथ कोई नहीं था तो बस में बैठने के बाद जा रहे अब अकोला ये बार का और फाइनली अकोला पास पहुंचने वाली है और ये आ गया हमारा सुंदर सा ऐसे अकोला मैं पहुंच गया फिर अकोला के बस स्टॉप पर अकोला के बस स्टॉप से मैंने बस से उधर मैंने सोचा आप लोगों को कोई बस भी दिखा देता हूँ यहाँ का बस स्टॉप भी दिखा देता हूँ कैसा है इसलिए बस स्टॉप दिखा रहा हूँ लो तो आप लोगों को अकोला तो थम्बेल देख के आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि मैं कहाँ जा रहा हूँ मैं जा रहा हूँ मुंबई मुंबई में जा रहा हूँ मुंबई में मेरा एग्जाम भी है और कुछ लोगों से मिलना भी है तो इसलिए जा रहा हूँ मुंबई अभी रेलवे स्टेशन के पास बैठा हूँ बाहर क्योंकि मेरे ट्रेन को था टाइम ट्रेन थी आने वाली थी और रात के नौ बजे इसे बाहर वेट किया और फिर फाइनली ट्रेन में बैठ गया मैं और यह है मॉर्निंग व्यू ट्रेन के बाहर का व्यू जो है इतना सुंदर था बहुत सुंदर था इधर से जा रही वंदे भारत एक्सप्रेस अपना से मुंबई आने में मुझे कम से कम नौ घंटे लगे हैं थोड़ी देर में मैं आप मुंबई पहुंचने वाला हूं। दादर स्टेशन पर मुंबई भारत की आर्थिक राजधानी है और यह बहुत ही खूबसूरत सा ऐसा शहर है जहां इसको खूबसूरत तरीके से बनाया गया है वही यहाँ की खूबसूरती को चार चांद लगाता है यहाँ का नेचर और यहाँ का मौसम बहुत ही सुकून भरा यहाँ का मौसम है स्टेशन पर पहुंचने के बाद मेरा सोलापुर का एक फ्रेंड है जो मुझे यहाँ पर रिसीव करने के लिए आया और यहाँ से हम गए सीधा रूम पर हमने एक रूम बुक किया था तो वहाँ पर हम चले गए रूम के बाहर हमें कोई मिलने आया था तो देखिए आप कौन आया हमें मिलने के लिए बहुत ही स्पेशल पर्सन है फाइनली सोचता इससे मुलाकात हो हाँ गई बहुत ही अच्छा लगा इनको मिल और इतना खुश हो रहे है हम लोग कि बहुत क्योंकि चार साल से हम फ्रेंड है और आज पहली बार मिले थे तो यहाँ से सीधा हम गए चैत्य भूमि एनी सहितताई और मैं हम तीनों भी चैत्य भूमि गए देखने के लिए बहुत ही बारिश चल रही थी बारिश में पूरे भीग गए थे हम फिर भी हम घूमते रहे सभी था था <laughs> भाई यहाँ की खूबसूरती और यहाँ का नेचर बहुत ही खूबसूरत है और समुंदर के किनारे के ही चेती भूमि है और यहाँ पे बारिश भी चालू थी साइड में समुंदर भी था बहुत मस्त लग रहा था ये देखिए शानदार नजारा आहे फिरायला ॲनी दादा पण व्हिडिओमध्ये हो नमस्कार यूट्यूब फॅमिली तर मला आहे ना शुभमदादा भेटायला आलेला इथे ते लोक फिरायला आलेले दादा आणि दादा तर मला खूप बरं वाटलं भेटून तर दादाला मी इथे शिवाजी पार्कला आलो आहे आम्ही आता आपले

ते आणि दादाचं सा काम चालू आहे व्हिडिओ बनवायचे सविता ताई आणि मी आम्ही दोघे जण चैत्यभूमीला आहे डॉक्टर आंबेडकर यांच्या स्मारकातून आजची डेट आहे पंधरा ऑगस्ट तर इथं आज एवढी म्हणजे गर्दी पण नाही आहे पण चांगला प्रोग्राम वगैरे होत आहे त्याच्यामुळे लोक वगैरे आलेले आहेत हा ॲनी आहे सोलापूरचा माझा मित्र युट्यूबरचा आहे आणि ह्या सविता ताई आहेत ह्या पण युट्यूबर तुम्ही ओळखत साइड में एक गौतम बुद्ध की मूर्ति पीछे आप देख सकते हो जो भी अभी अभी मैंने वीडियो में दिखाई तो इस साइड से एंट्रेंस है तो थांग समुंदर थांग पाणी थांग नाटा आणि ते खूप पाऊस पडतोय आणि एवढ्या पावसामध्ये आम्ही जाऊन नाही तर भूमीला तर दादा आलाय माझा

ते आले तर मी बोलवे नक्की छान नक्की भेटू एखाद्या वेळेस गेट ऑफ इंडियाला जाणार आहोत